नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। मैं डॉक्टर पंकज आज आपको खांसी की कुछ बेहतरीन होम्योपैथिक दवाइयाँ और उसके कुछ लक्षण बताने जा रहा हूँ। सबसे पहली दवा है खांसी की इपिका। इसका बलगम ढीला होता है, बलगम आसानी से निकल जाता है, उसमें इपिका काफ़ी अच्छा काम करती है। दूसरी मेडिसिन है र्यूमेक्स, सूखी खांसी की बहुत ही अच्छी दवा। तीसरी दवा है एमोनकार्ड, कठिन खांसी। कठिन का मतलब बहुत पुरानी खांसी, खांसी किसी भी तरह से ठीक ही नहीं हो पा रहा है, उसमें एमोनकार्ड बहुत ही अच्छा काम करता है। चौथी मेडिसिन जस्टिसिया, बच्चों की खांसी में काफ़ी फायदेमंद दवा। अगर आपके घर के छोटे बच्चे को खांसी हो गई हो तो जस्टिसिया दवा के सेवन से उनकी खांसी काफ़ी आराम हो जाएगी। पांचवी मेडिसिन ब्लाटा, ऐसी खांसी जिसमें हफनी हाफ आए, उसमें ब्लाटा बहुत ही अच्छा काम करती है। छठी मेडिसिन एंटीमटैट, ऐसा महसूस हो कि छाती में बलगम भरा हुआ, उसमें एंटीमटैट बहुत ही अच्छा काम करता है। सातवीं मेडिसिन फॉस्फोरस, खरखराहट के साथ खांसी शुरू होती है, उसमें फास्फोरस बहुत ही अच्छा काम करता है। यह कुछ दवाएं मैंने खांसी की बतलाई। अगर आप भी खांसी से परेशान हैं तो इन दवाओं में से आप देख लें कि आपको कौन सी दवा सूट कर रही है या कौन सी दवा के लक्षण आपसे मिलते हैं। उस दवा का सेवन 30 या 200 नंबर में 2-2 बूंद 3 बार प्रयोग करें। मेरा विश्वास है कि कुछ दिनों के दवा प्रयोग से आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी और आप राहत की सांस लेंगे। अगर आपको मेरा इन्फॉर्मेशन अच्छा लगता हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, शेयर करें और लोगों के साथ, ताकि सभी लोग स्वस्थ रह सकें, हमारा भारत स्वस्थ लोगों का देश बन सके। थैंक यू।